नंदू तो ठीक है ना? नहीं, मैं बिल्कुल ठीक नहीं हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा है श्रुति कि मैं क्या करूँ। मैं एक ऐसे घर में फंस गई हूँ जहाँ एक भाई की मैं कॉन्ट्रैक्ट बीवी हूँ और दूसरा भाई मुझसे जबरदस्ती करने की कोशिश करता है। क्या बोल रही है? किसकी बात कर रही है? ऋषभ ने मुझसे जबरदस्ती करने की कोशिश की श्रुति। और तुम्हें पता है, मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि वंश को सब समझ में आ रहा है, पर वो कुछ बोल नहीं रहा है, जैसे कुछ बड़ा चल रहा हो उसके मन में। क्या डिस्गस्टिंग। ऋषभ की इतनी हिम्मत, तो जाकर पुलिस में कंप्लेन क्यों नहीं करती? और पुलिस में जाके क्या कहूंगी मैं? हाँ, ये कि मेरा हस्बैंड जिससे मैंने कॉन्ट्रैक्ट मैरिज की है उसका भाई मुझे हरास कर रहा है। श्रुति, अगर एक तरफ से देखा जाए ना तो वंश हैज हेल्प मी मुझसे शादी करके। ऐसे नहीं कर सकती। तो पागल है क्या? उस वंश के बारे में इतना क्यों सोच रही है? वैसे भी 3 महीने बाद तो उससे डिवोर्स देने वाली है। हाँ, पर फिर भी श्रुति, ऐसा लग रहा है जैसे वंश मुझसे कुछ छुपा रहा है। घर में इतनी बड़ी बात होगी और उसने ये बात किसी से शेयर नहीं की। क्या होगा अगर उसने मुझे 3 महीने के बाद डिवोर्स नहीं दिया तो? फिर मैं क्या करूंगी? ऋषभ, तुम अंदर कैसे आए? दरवाजा खुला था। कैसे हैं आप भाभी? कल की रात काफी इवेंटफुल थी ना? देखो, तुम चले जाओ यहाँ से। वंश यहाँ पर नहीं है घर पे भी। तुम जाओ यहाँ से। वंश के होने ना होने से क्या फर्क पड़ता है? मैं तो आपसे बात करना है। मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी है। निकलो अभी यहाँ से। कम ऑन नंदिनी, इतनी रूड कैसे हो गई तुम? हो गई गलती यार, आई वॉज ड्रंक। मैं तो तुमसे माफी मांगने आया था। और कल रात को जो भी हुआ उसके लिए मैं थोड़ा गिल्टी महसूस कर रहा हूँ। थोड़ा शर्म आती है तुम्हें जरा भी? ऋषभ, मेरा हाथ छोड़। आती है, लेकिन तुम्हें देख के सारी शर्म गायब हो जाती है। बाय द वे, शर्म तो तुम्हें भी नहीं आई ना मेरे भाई के साथ मूव ऑन करने में? मेरा हाथ छोड़ो। अगर अब वंश को पता चल गया ना कि तुम फिर से यहाँ पर आए थे, इस बार पक्का तुम्हें गोली मार देगा वो। अपाहिज मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। खुद से दूर जाने नहीं दूंगा और किसी का होने नहीं दूंगा। See you. दिवाकर, दिवाकर, कहाँ गया है? वंश, आप ठीक है ना? तुम यहाँ क्या कर रही हो? Do you need any help? No, I don't need any help. I'll manage by myself. Thank you. कहीं जा रहे थे? हाँ, वो मुझे नैनीताल निकलना है। मेरे रेजिमेंट के कमांडिंग ऑफिसर ने मुझे बुलाया। अकेले जा रहे हो? नहीं, ये दिवाकर भी साथ जाएगा, पर पता नहीं कहाँ है। कब निकलना है? आज। Okay. Thank you so much. Now I'll manage. पापा, मैं नैनीताल जा रहा हूँ और नंदिनी को उसकी माँ के घर छोड़ दूंगा। वंश, नलिनी इस घर की बहू है और वो इसी घर में रहेगी। मैं तुम्हारे साथ नैनीताल चलूंगी। क्यों, क्या हुआ? तुम तो कह रही थी ना कि अपनी माँ के घर जाना। हाँ, वो माँ घर पर नहीं है, ऋषिकेश गई हुई है। मैं इनके साथ ही जाऊंगी नैनीताल। कि तुम्हारे हाथ पे क्या हुआ? कुछ नहीं, बस ऐसे। सच बोला नंदिनी, क्या है? कुछ नहीं।
हूँ।